सूखी खांसी से छुटकारा पाने के 7 घरेलू उपाय। 3-4 बुनी लौंग चबाने से अगले ही मिनट खांसी कम हो जाएगी। गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं। 1 कप गर्म पानी में नींबू की कुछ बूंदें निचोड़कर इसे घूंट-घूंट करके पिएं। काली मिर्च की चाय या काढ़ा बनाकर पिएं। 1 चम्मच सरसों के बीज को 1 कप गर्म पानी में डालकर पिएं। आधा कप उबले पानी में चुटकी भर हल्दी, पिसी काली मिर्च डालकर चाय की तरह पिएं। नमक के पानी से गरारे करने से बलगम साफ होती है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो।